दादी मन हा हरे रे भाई बहन, ओकर दादी मन हा हरे रे भाई बहन, मुकेश के दादी मन बड़े मात मानते नहीं लगे। घनश्याम कुकर माँ जनक के माँ सग बहनी है। हाँ ये आपका मिट्टी कहीं और मत ए तो हिम खत्म तो उला काबर उमडल बात अरे ओ सजू गाड़ी आते ना अच्छा वहादे साइड ले उतरे पर अरे वीडियो में बको मत रे, नहीं बकत नहीं है लोग देखना दिखता अभी मतलब बकत नहीं कहा है नहीं बाप एक कौवा सुबह से का हुई सेम दिखते है पीछू देखबे अभी नहीं दिखा जो के पहले दिया ए सुभाष या सोनिक भाई सोनी ओकर काका है रे। सबके बड़े बड़े है, सब एक साइज के सबे मन एक दूसरे अरे घर अभी आना चाहिए ना रे, बड़े जन घर में जैसे भी चला अबे मैं प्रोफेशनल कैमरामैन बे। भूपेन के साइकिल अभी लार भैया। अबे मतलब खुराक पानी नहीं मिले तो एक दूसरे लेस्बियन भाटा वाटे डाले वाला चलते ही कर नहीं मिलते मतलब इकर बहुत कस्टमर बड़े नहीं बड़े लाल वाले। अबे मत देख के मत सबसे बड़े बस के नहीं है, सबसे बड़े बस के नहीं है। लेकिन सुन ना कोई नहीं ओकरे साथ ये इनकर मन के जिंदगी झंड हुआ अरे तब संदीप के बैठे थे हाँ फिलिप मारो स्विमिंग जतनक जोता एक घंटा बना देके क्या 1000 बनना चाहिए भाई। सरकार देंगे गुड्डू घर का खनिए है हिल हो है ना वही सब ल पहली 4 घंटे चेक कर लाल माटी पकड़ी कर लेकिन एक नंबर आदमी पगला मनोहर सर, कोई एक नंबर नहीं हमार बर्बाद तो ₹1 रुपया वाले बात नहीं है, आदमी व्यवहार वगैरह वो सब बार अपन देखो सब व्यवहार अच्छे हमारे व्यवहार का बिगड़ गए का नहीं तक नहीं हैगा नहीं हैगा लेकिन इला फोटे के लिखे ना एक क्या वक्त है कोनो जग जाए नहीं है नहीं ते अब उहिल देखबे ना 4 जगह बैठी जब बोल कुछ अलग आदमी 4 है, जगह बैठी तो कलर पता चल टैलेंटेड आदमी रे, बहुत टैलेंट आएगा टैलेंटेड से पढ़े में डाल दो वो ग्रामर बताते हैं आज ले नहीं भूला हूँ मैं, ऐसे ही आइडियाज बताया वो ग्रामर है दिखा ट्यूशन पढ़ने में कति ध्यान अच्छा से घर लकार करते दादा इला करने का घर बहुत हो गए आधा पूरा ये दिखत आधा ही अरे अभी मोड़ता फाइनल हाँ करवा दे घंटा कर बनने चाहिए। अबे लेकिन ये देखना इतना गड्ढा होगा थे मन लगाएगा घंटा से मतलब और पैसा से मतलब तो दिन कमी नहीं है। हाँ पूरा घर लग करते घर लग अरे मोड़े हाँ देखना ड्रोन टाइप मुड़ा थे जैसे जैसे मुड़ा तैसे 5 मिनट के हो गया। जब वीडियो रिव्यू हुई ना तब बताई मत ये तो अच्छा बने रही तब वो वक्त पे जाना था मैं 5 मिनट हुई तन बंद कर दे वहाँ तो मीटिंग आता था देखत चल काट दे दूसरा।